अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। और आज इब्राहिम और इस्माइल की फरमाइश हो रही है जी। अब देखें, ये पूछें इनसे, क्या कह रहे हो जी भाई? आपने क्या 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 करना है आपने? हमने ब्रेड पिज्जा खाना है। आपने इन्होंने ब्रेड पिज़्ज़ा खाना है, तो अब ये फिर इनकी फरमाइश तो पूरी करनी पड़ेगी। हाँ जी, करनी पड़ेगी। यस बहुत भूख लग रही है। यस गुड। अच्छा, तो फिर पसंद आएगा। यस। अच्छा, चलो फिर आपको रेसिपी भी दिखाते हैं और इनकी फरमाइश भी पूरी करते हैं और इनको ब्रेड पिज़्ज़ा बना के दिखाते हैं आपको, आप लोगों को। चलें जी। इब्राहिम, अब आप बताएं कि हमें क्या क्या चीज़ें इसमें इंग्रेडिएंट्स चाहिए बताएं। हमें ब्रेड चाहिए, चिकन चाहिए, ये ऑनियंस चाहिए और कैप्सिकम। ठीक है जी। इस्माइल, आप बताएं। हमें चीज चाहिए, ऑयल चाहिए, ऑलिव्स ऑलिव्स और गैनो और ये ना लीव्स पिज्जा सॉस, पिज्जा एंड चीज। पिज़्ज़ा चीज़। अब आपको दिखाते हैं जी कि बना के कि किस तरह इन सबको यूज़ करना है। ठीक है इब्राहिम, इस्माइल, चलो अब इन चलें। सबसे पहले जी हमने इसको ऑयल करना है, इसकी बेस को। क्यों जी इब्राहिम? यस। बोलते जाओ आप। हमने हमने इसकी जो बेस है इसको हमने ऑयल अच्छे तरीके से ऑयल कर लेना है ताकि हमारी जो ब्रेड है वो चिपके ना। वो नीचे उसके साथ अटैच ना हो जाए जल के। ठीक है, इसको हमने ऑयलिंग अच्छी तरह से साइडों में ऑयल लगा लेंगे। ठीक है, ऑयलिंग करने के बाद जो चीज़ें होती हैं इसको हम सेपरेट करते जाए। इसके बाद हमने जो इसके ब्रेड्स हैं, ब्रेड को एडजस्ट करना है यहाँ पे। ठीक है, सबसे पहले बड़े पीसीस को कर लेते हैं ऐसे, ठीक है ना, और फिर छोटे पीसीस को। इसको एडजस्ट कर लेते हैं। चले, बहुत ठीक है कि जो छोटी छोटी जगह पे आप ये लगा। ठीक है, चलो इसके ऊपर काम करता है, इसको भी करता है। अब अच्छा जी, हमने लगानी है पिज़्ज़ा सॉस। ठीक है, पिज़्ज़ा सॉस को आप, ये है जी हमारी पिज़्ज़ा सॉस। ये है पिज़्ज़ा सॉस। पिज़्ज़ा सॉस को आप इसके ऊपर अच्छे तरीके से डाल लें ताकि असल टेस्ट इसी में ही देना है। ये पिज़्ज़ा सॉस को स्प्रेड कर लें। पिज़्ज़ा सॉस जो है ये ही सबसे अच्छी इसका टेस्ट जो देगी इसी में ही देना है। पिज़्ज़ा सॉस की बड़ी अच्छी खुशबू भी आ रही है इस्माइल? यस। अच्छी खुशबू है। चलो, हमारा पिज़्ज़ा सॉस वाला काम कंप्लीट हो गया। हमने चीज डालनी है। अब हमने इसमें चीज़ ऐड करनी है। ठीक है जी, पहले आपने यही चीज़ श्रेडेड चीज़ है, बनी हुई है, बस इसको ऐसे ऐड कर दें। जितनी ज़्यादा चीज़ आप डालेंगे उतना अच्छा पिज़्ज़ा आपका बहुत अच्छा बनेगा।
इब्राहिम चीज़ ज़्यादा किसको पसंद है? मुझे अगर हमारे पास ये चीज़ कम हो जाती है तो हम ये डाल देते पिज़्ज़ा चीज़ करती नहीं चीज बस खत्म नहीं होगी देखिए बहुत स्प्रेड हो जाएगी खुद ही मेल्ट होके ना। अगर आपको चीज़ ज़्यादा यूज़ करनी है, आप ज़्यादा चीज़ पसंद कर रहे हैं तो वो आप ज़्यादा चीज़ डाल लें तो ऐड करें। चिकन डाल दें इसके ऊपर ताकि चिकन का टेस्ट आ जाएगा। तो जी चिकन तो जो दिल करता है आप उसको डाल लें। आपको कोई भी वेजिटेबल्स पसंद है वो डाल लें और उसके बाद जो है जो भी पसंद है आपको चीज़ें वो डाल सकते हैं। ये डाल देते हैं कैप्सिकम। होममेड पिज़्ज़ा है, अर्ली से जल्दी से जल्दी बच्चों की भूख मिटाने के लिए आराम से बन जाता है। क्यों जी, भूख मिट जाती है? यस कुछ ऑलिव्स डाल देते हैं। आई थिंक बहुत है olives। ठीक है, इसमें ऑरिगेनो डाल दें। ऑरिगेनो लीव्स हैं, बहुत अच्छे टेस्ट देते हैं ये। इनकी बहुत अच्छा जो है ना खुशबू है, इतनी मज़ेदार है जैसे पिज़्ज़ा बन रहा है। और अब इसको हम ओवन में रेडी कर लेते हैं। ये सारी चीज़ें करने से इस पे ठीक है जी। अब हमने जो है लेना है ये ओवन की ग्रिल। हम इसके ऊपर ठीक है और इसके ऊपर इसको ऐसे सेट कर देंगे। ठीक है, ये देखिए ये हमारा पिज़्ज़ा बेक के लिए रेडी होने लगा है। और अब हम इसको बेक करते हैं ओवन में। ये देखें जी, अब हमारा ये पिज़्ज़ा बेक के लिए माइक्रोवेव ओवन में रेडी है। तो अभी हम इसको अंदर डाल देते हैं। बड़ी अच्छा इसका जो है ना व्यू आ रहा है, बहुत खूबसूरत और बहुत अच्छा। तो अब इसको हम माइक्रोवेव में जस्ट हमने इसको गर्म करना है और ये रेडी हो जाएगा। बहुत मज़ेदार। ये हमने माइक्रोवेव में अब इसको रख दिया है बेक होने के लिए। अब जितना आपने क्रिस्पी खाना है इसको 5 to 8 to 10 मिनट जितना क्रिस्पी आपका दिल करे आप इसको खा जो है ना माइक्रोवेव ओवन को ऑन कर लें, उसको गर्म करें और ये बेक हो जाएगा। और सिंपली 5 मिनट 6 मिनट जितनी देर तक चीज़ आपकी मेल्ट होगी और ये पिज़्ज़ा रेडी है। अब आपने इसको जितना क्रिस्पी करना है उसकी ब्रेड को, तो उससे ये आप अपने टाइमिंग को एडजस्ट कर सकते हैं कि आपको 7 मिनट्स 8 मिनट्स 9 मिनट्स, ये मोस्टली 5 to 6 मिनट्स में इजीली वैसे चीज़ मेल्ट हो जाती है। तो अब आपको मिलते हैं ये रेडी होने के बाद। पिज़्ज़ा रेडी हो गया है जी। आफ्टर 5 मिनट्स देखते हैं क्या पोजीशन है उसकी। तो अब इसको देखते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह चीज़ बिल्कुल मेल्ट हो गई है, ये देखें। वेरी गुड वेरी गुड। अब इसको जो है ना यहाँ पे अपने इसके ट्रे पे रखते हैं और इंजॉय करते हैं। और देखें बहुत ज़बरदस्त रेडी हो गया। और इब्राहिम इस्माइल ट्राई करो, इनको खाओ और फिर बताना कैसे हैं। पहले इनको कट करके दिखाते हैं एक आधा पीस जो है ना, इतना जूसी जूसी हो गया। वेरी गुड। ये खैर हाँ हाँ हाँ
वेरी गुड। ठीक है जी, और अब इसको खाएं, सर्व करें, बहुत ज़बरदस्त। वेरी गुड, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू। लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट करना ना भूलिएगा। क्या? ओके, थैंक यू। हाफिज़।